यो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू द गेम प्ले वीडियो। तो आज हम आ चुके हैं फ्री फायर में और हमको ये निकालना है बंडल इन 3, 2, 1। चलो आए आए आए। का ग्लिच हो गया गाइस, नहीं निकला। चलो वेट करते हैं थोड़ी देर, बहुत देर हो गया है गाइस, देर हो गई थी गाइस, पर नहीं आया रात में और अब आ चुका है। मैं आ रखा हूँ 4:03 हो रहे हैं अभी। चलो स्पिन नहीं निकला भाई, 250 स्पिन मारने हैं इसमें भाई साहब। चलो मारते हैं 250 स्पिन तो हो जाएंगे, यूँ हो जाएंगे चुटकियों में। 121 132 चलते रहो, दबा रहा हूँ मैं बस अंधा। और घर पे ना कोई उठा हुआ नहीं है, मैं अकेला उठ रखा हूँ। चलो अबे ये ग्लिच हुआ ना, अभी नीचे बहुत ज़्यादा था बे भाई, ग्लिच हो गया। हेलो कोई बात नहीं, मारते रहो मारते रहो मारते रहो मारते रहो मारते रहो। बस स्पिन भाई, कितने डायमंड चूस गया? 14,000 डायमंड थे मेरे पे भाई, चूस गया पूरा डायमंड। मैं अपनी कज़न की आईडी से आऊँ क्या? इस आईडी में डायमंड बचाने थे, मैं तो इसमें ही निकालूंगा। नहीं, अपने कज़न की आईडी में क्यों निकालना है, क्यों निकाले नेहा दीदी की आईडी में, हम तो इसी में निकालेंगे। बे फिर यार क्या हो रहा है, ये नहीं निकल रहा यार। 5,000 डायमंड बचे हैं, क्या लगता है गाइस निकलेगा यार? भाई अभी तक कोई नहीं ले गया ना, नहीं ले गया। मारते रहो, 3,000 डायमंड बचा यार, प्लीज़ निकल जा जल्दी से यार। अभी तक नहीं निकला। 174 185 196 207 218 229 240। अरे घोस्ट क्रिमिनल मिल रहा है बार बार। हाँ याद आया मेरे को, घोस्ट क्रिमिनल बार बार निकल रहा है, गोल्डन क्रिमिनल नहीं निकल रहा। बाप रे कितना डायमंड चूस गया ये। 400 डायमंड बचे, 2 स्पिन मार पाऊंगा मैं। बे यार दीदी की आईडी से आना पड़ेगा। चलो गाइस, मैं आ चुका हूँ अपनी दीदी की आईडी से, इसी में निकालना पड़ेगा। क्या लगता है अभी तक किसी ने निकाला होगा क्या? चलो चलते हैं स्पिन। यार ये बंडल बहुत मस्त है, पर अबे भाई मेरे को टाइम वेस्ट नहीं करना है। चलो यार जल्दी, मेरा क्लिक क्यों नहीं हो रहा? अबे लैग हो गया भाई, टच नहीं हो रहा स्क्रीन। अबे स्क्रीन टच नहीं हो रही। हेलो, आवाज़ तो स्क्रीन पे कुछ वो तो दिखा, हाँ वो हो गई। चलो भाई स्क्रीन लैग हो गई थी, कहीं इतने में किसी ने निकाल ना लिया हो। इसमें भी लगातार वैसे ही स्पिन मार रहा हूँ भाई, लग जाए यार। यार चल हो जा जल्दी जल्दी। 4:30 हो चुके हैं, 4:30 से भी ज़्यादा ही हो गया भाई, नहीं निकल रहा यार भाई। हेलो, ओह निकल गया। कौन सा नंबर? बे भाई साहब इतना ज़्यादा यार, मेरे को 1 2 3 में से चाहिए था, पर कोई बात नहीं, निकल गया सही है। मेरे को हाँ वो और बंडल्स निकालना, वो भी निकाल लूँगा। एक वो अपनी वाली आईडी में भी पड़े हैं ना टोकन, तीन वो निकाल लूँगा, तीनों के तीनों, और ये सामान भी आ जाएगा। पर्पल वाला निकाल लूँ, ब्लू वाला। अबे भाई इसमें तो 700 ही हुए हैं, इतनी जल्दी कैसे निकल गया?